हे गाइस, मेरा नाम है आर्यन गुप्ता और आज हो रही है बारिश। हाँ, मेरी आवाज़ कुछ बदली बदली लग रही होगी, लेकिन देखिए पीछे का मौसम कितना अच्छा है। देख रहे हैं जैसा कि आप यहाँ देखिए बारिश हो रही है। और हाँ, ये दीवार खाली है, पेंट करवाएंगे कभी। हाँ तो देख लीजिए, पानी अभी नहीं भर रहा है, लेकिन बारिश बहुत अच्छी हो रही थी और अभी मौसम साफ हुआ इसलिए हम बाहर आ गए, नहीं तो बारिश में कौन मोबाइल लेके बाहर आता। देखिए जैसा कि यहाँ गाय भैंस बानी हुई है और ये मेरे पड़ोसी का घर है। और यहाँ पे हाँ, ये सब देख लीजिए। और हाँ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तब तक और जैसे ऐसी वीडियो और देखनी है तो बता दीजिए, कमेंट कर दीजिए।